हाय दोस्तों, गुड मॉर्निंग। आप सब कैसे हो? आशा करती हूँ आप सब ठीक होगे। आज हम बनाने जा रहे हैं इडली। आप सबको दिखाते हैं इडली कैसे बनाते हैं। आज हम दिखाते हैं दोस्तों हम कैसे इडली बनाते हैं। आज हम कुछ अलग तरीके से इडली बनाते हैं। आप लोग भी इडली बनाते होंगे। दोस्तों आप सब बताना आप सब इडली कैसे बनाते हो। आज हम कुछ अलग तरीके से इडली बनाएंगे। आप लोग भी बनाए होंगे, बस सब लोग अपने अपने तरीके से इडली बनाए होंगे। आप बताना हमें आप कैसे बनाते हो इडली, और हमारा देखना हम कैसे बनाते हैं इडली। दोस्तों अब हम चल रहे हैं बनाने इडली। आप सब देखना हम इडली कैसे बनाते हैं। हमारा इडली बनाने का बर्तन, इसमें हम थोड़ा 1-2 गिलास पानी डाले हुए हैं। अब इसको हम रखेंगे गैस पे गर्म करने के लिए। अब हम गैस जलाते हैं, इसको रखते हैं थोड़ा गर्म हो जाए। इसके बाद हम बनाते हैं। जो हमारे चैनल पे नए हैं, हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना, लाइक करना और कमेंट करना। आप बताना हम कैसे इडली बना रहे हैं। ये दोस्तों हमारा इडली बनाने का सामग्री आप सबको दिखाते हैं। इसमें क्या क्या मिलाए हैं, कैसे बनाए हैं। ये देखो दोस्तों हम बनाते हैं इसको। इसमें हम दाल और उड़द का दाल, चावल पीस लिए हैं मिक्सर मशीन में पीस के। इसको मिलाएं अच्छा, रात भर के लिए रख दिए कि मतलब थोड़ा वो हो जाए। इसके बाद हम सुबह निकाले इसको। हम इसमें नमक मिलाए हैं हल्का, थोड़ा इनो भी मिलाया ताकि अच्छा हमारी स्पंजी इडली बने। इसको हम जब तक हमारा पानी गर्म हो रहा है दोस्तों हम इसको थोड़ा अच्छे से फेंट लेते हैं ताकि हमारे सारे सामग्री मिक्स हो जाए अच्छे से। ये देखो हमारा अच्छे से सामग्री मिक्स हो चुका है। अब इसे अब इडली के बर्तन में रखेंगे। हमारा पानी भी गर्म हो चुका है दोस्तों। अब हम इसको बर्तन में रखने जा रहे हैं। अब दोस्तों हम चल रहे इडली बनाने। इडली के बर्तन में इसको डालेंगे। ये है हमारा इडली का बर्तन। इसमें हम थोड़ा बना के देख चुकी है कि हमारी इडली कैसे बनती है। अब हम सारी इडलियों को इसमें बनाएंगे। इसमें हम हल्का सरसों का तेल लगाएं। आप सब हो सके तो रिफाइंड का तेल भी लगा सकते हो। ये दोस्तों हम इसमें सरसों का तेल लगा चुके हैं। अब इसमें हम इसको डालेंगे थोड़ा थोड़ा करके। उसके बाद हम इसमें पानी इसमें डालेंगे बर्तन में। आप सब हो सके इसमें रिफाइंड का ऑयल भी लगा सकते हैं, सरसों का भी ऑयल लगा सकते हैं, जो इच्छा हो आपकी। सरसों का तेल लगाए हैं। अब इसमें हम चल रहे हैं भरने। हम इसमें थोड़ा थोड़ा करके भरेंगे एक कटोरी। आप सब बताना दोस्तों आप सब कैसे इडली बनाते हो। हम तो ऐसे ही बनाए हैं। लोग अलग अलग तरीके की इडलियाँ भी बनाते हैं। कुछ लोग सूजी का भी बनाते हैं। हम चावल और उड़द का दाल का बना रहे हैं दोस्तों। हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना दोस्तों, बेल आइकन भी घंटी जरूर दबाना। लाइक और कमेंट में बताना कैसे बनाते हो आप सब इडली। दोस्तों हम इसमें भर रहे हैं। हमारी 4 प्लेटें हैं। इसमें हम एक साथ में 12 इडलियाँ तैयार करते हैं। इसमें हम भर लेते हैं सभी सांचे में। इसको हम पानी में रखेंगे बड़े वाले बर्तन में। हमारी इसी प्रकार हम सभी प्लेटों में डाल देते हैं इसको अच्छी तरह से थोड़ा थोड़ा करके। इसके बाद हम दिखाते हैं हमारी इडली कैसे बनती है। देखो दोस्तों हम सभी सांचे में भर लिए इडलियाँ। अब इसको हम ये थोड़ा है नट इसमें लगा देते हैं ताकि अच्छे से ये पकड़ ले। इसके बाद हम मेरा पानी गर्म हो चुका है दोस्तों। अब हम इसमें डालेंगे ये बर्तन को ले जाके। ये देखो दोस्तों हम इसमें डाल रहे हैं इसी प्रकार। इसके ऊपर से ढक्कन लगाएंगे हम। ये दोस्तों ढक्कन है हमारा। हम इसको अब इसके ऊपर लगाएंगे इसी प्रकार। ये देखो हम इसको अच्छी तरह से बंद कर देते हैं ताकि इसमें गैस बन जाए अच्छे से पक जाए हमारी इडलियाँ। ये देखो दोस्तों अब हम अच्छे से ढक्कन लगा दिए हैं। अब ये हम 15 मिनट के लिए पकाएंगे दोस्तों। इसके बाद हम दिखाएंगे आप सबको हमारी इडलियाँ कैसे बनी है निकाल के। अब ये हम 15 मिनट के लिए छोड़ देते हैं धीमी आंच में अच्छे से पक जाए हमारी इडलियाँ। ये देखो दोस्तों हम चले देखते हैं हमारा 15 मिनट हो चुका है इडली। अब देखते हैं हम कि हमारी इडली पक चुकी है कि नहीं। हम गैस बंद करते हैं दोस्तों। हम गैस बंद कर चुके हैं। अब हम इसको नीचे उतार के देखते हैं कि हमारी इडली पकी है कि नहीं। अब हम एक कपड़े ले लेते हैं। ये देखो अब हम इसको नीचे उतारते हैं। इसको हम थोड़ा सा निकाल के देखते हैं कि हमारा पका है कि नहीं।
तो बहुत गर्मी लग रही है। क्या आप लोग की तरफ बारिश हो रही है नहीं दोस्तों? यहाँ पे बहुत गर्मी हो रही है, बारिश भी नहीं हो रही है। इसको हम चक्की की सहायता से थोड़ा निकालते हैं, उसके बाद देखते हैं कि हमारी पकड़ी है। ये देखो दोस्तों, हम इसको अब निकाल चुके हैं। इसको थोड़ा ठंडा होने के लिए रखते हैं, ये बहुत गर्म है। ये बहुत गर्म है, बर्तन बहुत जल रहा है। अब इसको निकालते हैं, बहुत गर्म ही निकल नहीं रहा। हम इसको कपड़े की सहायता से थोड़ा निकालते हैं बाहर। दोस्तों हमारी कैसी लग रही है आप सबको बताना। इस नट को हम थोड़ा निकाल के बाहर रखते हैं, प्लेट के बाहर रखते हैं। दोस्तों हमारी कैसे बनी है आप सब बताना। ये देखो दोस्तों, हम सारी प्लेटें बाहर निकाल चुके हैं। हम इसको हम थोड़ा 2 मिनट के लिए रखते हैं ठंडा होने के लिए। इसके बाद हम सारी प्लेटें निकालते हैं आप बाहर। थोड़ा ठंडा हो जाए ना, ये तो इसमें चपक जाएगा अगर अभी से निकालेंगे तो। आप सब बताओ हमारी प्लेट कैसे बन के तैयार है दोस्तों। अभी हम आपको निकाल के दिखाते हैं कि हमारी प्लेट कैसे बनी है। इसको हम थोड़ा अपनी गैस पर रख देते हैं। अभी हमारी सारी प्लेटें बना रही है। इसमें हम थोड़ा पानी डालेंगे दोस्तों। इसमें पानी कम हो चुका है, इसमें 2 गिलास 1 गिलास पानी और डालेंगे दोस्तों। इस बात डालिए, थोड़ी देर के लिए रख देते हैं दोस्तों ठंडा होने के लिए। इसमें हम पहले पानी डाल देते हैं। ये देखो दोस्तों, हम चल रहे हैं, अब इसको निकालिए। हमारा थोड़ा ठंडा हो चुका है दोस्तों। हम चटनियाँ पहले से ही बना के रख लिए थे। हम मूंगफली का चटनी बनाए हैं। ये देखो आप सब कैसे लग रही है हमारी मूंगफली की चटनी दोस्तों। इसके साथ मूंगफली की चटनी बहुत अच्छी लगती है। आप चाहो तो नारियल की भी चटनी बना सकते हो, मतलब जिसकी जो इच्छा हो, जो खाने में पसंद हो उस चीज़ की चटनी बना सकते हो दोस्तों। हम इसके साथ मूंगफली की चटनी बनाए हैं। अब हम दोस्तों इसको निकाल के दिखाते हैं आप सबको कैसे लग रहा है। चक्कू की सहायता से दोस्तों धीरे धीरे करके निकालेंगे ताकि अच्छे से निकल जाएंगे। ये देखो दोस्तों, हमारी प्लेटें निकल चुकी हैं, कितनी अच्छी लग रही हैं दोस्तों। अब हम इसको ऐसे रख देंगे लाइन से। उसके बाद आप सबको निकाल लेते हैं, तब दिखाते हैं। ये धीरे धीरे करके दोस्तों सारी प्लेटों को निकालते हैं बाहर। कितनी अच्छी हमारी फूली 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 बनी है दोस्तों। ये देखो सारी प्लेटें हम बाहर करके निकाले हैं इसकी सहायता से। जितने मतलब दोस्तों अगर ठंडा हो ज़्यादा तो उतने अच्छे से निकलता है, ये चिपकता नहीं है इसमें। देखो देखते प्लेट का हम निकाल चुके हैं। अब हम दूसरी प्लेट की निकाल रहे हैं। इसी तरह सारी प्लेट निकाल लेंगे दोस्तों चक्कू से। आप सब चाहे तो चिम्मच की सहायता से भी निकाल सकते हो। इसी प्रकार अब सारी प्लेट निकाल लेते हैं। आप लोग बताओ दोस्तों हमारी प्लेट कैसे बनी है, देखने में कैसे लग रहा है। इसी प्रकार हम सारी प्लेट निकाल लेंगे दोस्तों। हम लास्ट वाली प्लेट निकाल चुके हैं। इसके बाद हम प्लेट से प्लेट निकालते हैं। ये हमारा लास्ट प्लेट है दोस्तों, इसको इसकी सहायता से निकाल लेंगे धीरे धीरे करके। हमारी सारी प्लेट निकल चुकी हैं प्लेट से। ये देखो दोस्तों, इसी प्रकार हम सारी प्लेट निकाल लिए हैं। आप सब बताना आप सब कैसी प्लेट बनाती हो। ये देखो दोस्तों, हमारी सारी प्लेट बन के निकल चुकी हैं। अब हम इसको आप लोग को निकाल के दिखाते हैं कि हमारी प्लेट कैसे बनती है। देखो दोस्तों, हम आप एक निकाल के दिखाते हैं हमारी कितनी स्पंजी प्लेट बनी है। कितना अच्छा लग रहा है दिखने में। अब खाने के बाद ही पता चलेगा कैसे लग रहा है। चटनी मूंगफली का और ये प्लेट इसको प्लेट में सर्व करके दिखाते हैं कि कैसे लग रही है हमारी प्लेट। ये देखो दोस्तों, मूंगफली की चटनी बनाए हैं। मूंगफली की चटनी बनाई है कटोरी में। जिसको खाना है दोस्तों आ जाओ हमारी प्लेट। देखो हमारी चटनी बन के तैयार है। चटनी भी निकाल चुकी है, अभी प्लेट निकाल ली। हमारी प्लेट भी बन चुकी है।
लोग रख देते हैं साइड में दोस्तों। आ जाओ दोस्तों, हमारी इडलियाँ बन गई हैं। आप लोग को खाना है तो आ जाओ, कमेंट में जरूर बताना देखो कैसे बन गई इडलियाँ। हमारे चैनल जो यूट्यूब चैनल को हमारे सब्सक्राइब करना, जो सब्सक्राइब के लिए तो दोस्तों अगर हमारा वीडियो थोड़ा भी अच्छा लगा होगा तो हमारे वीडियो को एक लाइक सब्सक्राइब जरूर करना दोस्तों। अब चलते हैं हम अगले वीडियो में मिलते हैं, तब तक